मुंबई में इन दिनों भारी बारिश को लेकर स्थानीय लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में बॉलीवुड के इस गढ़ को आफत में देख स्टार्स सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं। इसी को लेकर वो सोशल मीडिया पर ट्वीट कर रहे हैं। आपको बता दें कि साल 2005 में अब तक इस साल सबसे ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। पढ़ें ये रिश्ता क्या कहलाता है कि नैतिक का बेटा है इतना शैतान, देखें तस्वीरें। रेलवे स्टेशन हो या हाईवे, यहाँ तक कि एयरपोर्ट, हर जगह कुछ नजर आ रहा है तो पानी। सभी जगह 3 से 4 फीट पानी भरा हुआ है, लेकिन बारिश है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही है। इसी को लेकर मुंबईइंस सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। सभी सेलिब्रिटी इस हैशटैग के साथ ट्वीट कर रहे हैं।